नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बाबू सिंह पाल द हेल्थ फिटनेस चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ग्लेनमेडिल सिरप के बारे में रिव्यू। यह किस तरह काम करती है और किन किन चीज़ों में यूज होती है वो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों। यह एक कफ सिरप है जो कि खांसी, दमा, अस्थमा इसमें यूज होती है, जिसमें दोस्तों पाया जाता है डाइफेनाइन डाइमिन HCl, जो कि खांसी में बहुत ही अच्छे काम करती है, सूखी खांसी में, और अमोनियम क्लोराइड, ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सॉल्ट है दोस्तों। सोडियम सिट्रेट, एलर्जी वगैरह होना इसमें बहुत ही अच्छा इसके रिजल्ट पाया जाता है दोस्तों। यह कैसी भी खांसी हो उसको बहुत ही अच्छे रिजल्ट में माना जाता है दोस्तों। ग्लेनमेडिल कफ सिरप है, कफ में, अस्थमा में, सांस चलना, सूखी खांसी हो, कफ वाली खांसी हो, और इसकी दोस्तों कंपनी की बात की जाए तो प्रोचेम फार्मास्यूटिकल पीवीटी लिमिटेड कंपनी की है दोस्तों। इसकी MRP की बात किया तो 85 रुपीज़ यानी कि 85 रुपये है। और दोस्तों 100 ml का पैक आता है दोस्तों, और इसमें खांसी का बहुत ही अच्छा रिजल्ट पाया जाता है दोस्तों। जिसमें पाया जाता है डाइहाइड्रोक्लोरिक HCl, अमोनियम सिट्रेट, क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट। ये खांसी की बहुत ही बेस्ट प्रोडक्ट है दोस्तों, और इसमें बहुत ही अच्छा इसके खांसी का रिजल्ट पाया जाता है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।